वो बाहर दो बच्चे भूख से मर रहे थे और अंदर लोग व्यस्त थे शिवलिंग पर दूध चढ़ाने के लिए। सुना है देर रात वो बच्चा मर गया ठंड के कारण, और सुबह लोगों की लंबी कतार थी मजार पर चादर चढ़ाने के लिए। वो कहती है प्यार है तुमसे, गलती हो गई तुम्हें छोड़कर, अब मुझे ये एहसास होता है। अरे मियाँ समझाओ उसको, सजदे से मांगी मन्नत और किस्मत से मिली भीख में फ़र्क होता है। वशल की मेरी हसरत, हसरत ही ना बनाओ से, वो दरिया भी सूखने लगा है तुम्हारी याद में, पानी भरने के बहाने ही मिल जाओ मुझे। बड़ी महफिल में दिल कतराता है, मैं सांस नहीं ले पाता हूँ, ये खुदा क्यों इतना तंग कर रहा है मुझे। ये बेवजह बेचैनी का कारण पूछा था किसी फकीर से, कहा कोई आंसू बहाकर याद कर रहा है तुझे। सपने में दिखती है वो मूरत, हकीकत से बहुत दूर है, धुंधली सी दिखती है सूरत, झलक में उसके बहुत नूर है। आँख खुलती है तो बिलखिला सा जाता हूँ मैं, दोबारा नींद नहीं आती, उस सपने का कैसा फितूर है। जंजीर ना कटी तो पाँव काट लूँगा, लेकिन जब तक चलूँगा आज़ादी से चलूँगा। और मेरे व्यवहार पर व्यंग करने वाले लोगों, जितना उड़ना उड़ लो, जब तुम गिर रहे होगे तो उगता सूरज से तुमसे ज़रूर मिलूँगा। और एक गज़ल है छोटी सी। उसके लहजे से मैं कुछ यूँ आ रही थी, मानो मधुमक्खी अपना शहर टपका रही थी, और वो मेरे शहर की जिस जिस गली से गुजरी वहाँ दिवाली मनाई जा रही थी। गौर करना कि दीदार उसका जैसे समंदर से साहिल की ओर कश्ती आ रही थी, और वैसी थी ही नहीं जैसी वो मेरे शहर में पेश आ रही थी। मेरे मोहल्ले के बुजदिल भी आज सरेआम लड़ रहे थे, ये कैसी आफत थी जो मेरे शहर में आग लगा रही थी। पूरे शहर में बवाल मचा हुआ था, लेकिन फिर भी देखो ना, किसी गैर की याद मेरे जिस्म से लिपटी जा रही थी। हरियाणा का कोई इतिहास था लिए रोहतक का नाम तो पावेगा, जन्नत वर्गा लागा रोहतक, हमेशा हरियाणा ईशान को आया जाओगा, और कोई पहली बार आओगा तो उसने भी बाजागा, और यू के लंदन ने भूल जाएगा मेरे भाई जिस दिन रोहतक आओगा। एक बेस्ट फ्रेंड पर सुनियो भाई। खुशी में चाहे ना हो मेरे दोरे, मुसीबत मेरे ताके खड़ा पावे है, कोई पूछे तो हमेशा मैंने अपना छोटा भाई बतावे है, नू तो छोटा हूँ तो फिर अपना हाथा तो कबर के पियावे मैंने, ईसा यार मिला जो भाई और के सारी फर्ज निभावे है। हिंदी है कुछ।